नमस्कार दोस्तों, आपका हेल्थ इज प्लस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको सब्सक्राइब बटन दबाना है और नई वीडियोस की लेटेस्ट जानकारी के लिए बेल का आइकन पर क्लिक करना है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हेल्थ इज प्लस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम जानेंगे कि हिचकी का उपचार नींबू के द्वारा कैसे करें। तो चलिए देखते हैं हेल्थ इज प्लस। इसके लिए आप गुनगुना पानी लीजिए, आधा ग्लास गुनगुना पानी लीजिए, एक नींबू कटा हुआ और उसे इस गुनगुने पानी में निचोड़ लीजिए। और इसे निचोड़ने के बाद पी लीजिए। तो इससे आपकी हिचकियाँ बंद हो जाएंगी और स्वास्थ्य में भी लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा, और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ रेड बटन पर जाकर के सब्सक्राइब करिए और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को दबाइए, प्रेस करिए। और अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिए, हमें नीचे कमेंट करिए और शेयर करिए कि हम इस तरह की छोटी छोटी वीडियो आप तक लाते रहें। धन्यवाद दोस्तों।